हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल ए लाइट टॉपर। और आज की इस वीडियो का जो टॉपिक होने वाला है दैट इज स्टडी टेक्निक्स फॉलोड बाय टॉपर। एग्जाम को 10 से 15 दिन बाकी है। ये 10 से 15 दिन में कितनी मेहनत करनी है और सबसे सबसे बड़ी बात तो ये है कि कौन से डायरेक्शन में करनी है, क्या सही पैटर्न होता है, क्या ऐसा टेक्निक है जो टॉपर्स फॉलो करते हैं या फिर ऐसे स्टूडेंट फॉलो करते हैं जिनके मार्क्स अच्छे आते हैं और हमारे अच्छे नहीं आते। वो सारा का सारा डिस्कशन आज की इस वीडियो में होने वाला है। तो अगर ये सारे के सारे टेक्निक्स आपको समझने और बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो मेक श्योर आप वीडियो को पूरा कंप्लीटली एंड तक वॉच कर रहे हैं और वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर रहे हैं। क्या क्या चीजें डिस्कस करेंगे वो पहले बात कर लेते हैं। देखो, एग्जाम के टाइम में स्टडी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स नॉर्मली ये फेस करते हैं कि एग्जाम के टाइम में पढ़ना कहाँ से है। बहुत लोग हैं बताने वाले कि भाई ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, वो पढ़ लो, बट सही गाइडेंस सही डायरेक्शन देने वाला है बहुत कम लोग हैं। स्टूडेंट्स डोंट नो हाउ टू स्टडी। पढ़ना तो है बट वो पढ़ने का तरीका, सही तरीका क्या है, वो स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है। एंड लैक ऑफ डायरेक्शन, जो मैंने बोला, लैक ऑफ डायरेक्शन, लैक ऑफ गाइडेंस। तो हम यहाँ पर कुछ हैक्स की बात करेंगे जिसके थ्रू आने वाले 10 से 15 दिन में 10 to 15 डेज के अंदर आप अपने मार्क्स के अंदर एक अच्छा खासा इंप्रूवमेंट ला सकते हैं बाय फॉलोइंग दिस टेक्निक। तो सबसे फर्स्ट जो टेक्निक है दैट इज एक्टिव रिकॉल। व्हाट डू मीन बाय एक्टिव रिकॉल? एक्टिव रिकॉल का मतलब क्या होता है भाई? जैसे देखो, तुम बैठ के चीजों को सोचते हो, इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हो, रात में आप सपने देखते हो, सुबह सुबह जब आप उठते हो तो या फिर ऐसे दोपहर में जब आप बैठे रहोगे तो अपने ख्यालों में खो जाते हो। एक्टिव रिकॉल का मतलब भी वही होता है कि अपने ख्यालों में खो जाना, बट बुक्स से रिलेटेड। कौन से ख्याल भाई? तो बुक्स से रिलेटेड। अभी एक्टिव रिकॉल से एक्चुअली आपको इसको करना कैसे है? देखो, जब भी आप कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो, कोई भी आंसर पढ़ रहे हो, बराबर, तो जब तक वो बुक हमारे सामने से खुली रहती है ना, ओपन रहती है, तब तक हमको उसको उसके सारे आंसर आते। एज सुन एज एक टाइम के लिए मैंने वो बुक बंद किया, तब मेरे सारे आंसर गायब हो जाते। और बोर्ड एग्जाम में भी यही होता है कि जैसे ही या फिर कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो, जैसे ही पेपर आता है ना, हम ब्लैंक हो जाते हैं। अब पेपर आते ही ब्लैंक होने का कारण क्या है कि अभी तक हमने जितना भी रिवीजन किया सब बुक ओपन करके रिवीजन किया। अब मेरे सामने बुक नहीं है, मेरे सामने पेपर है, तो मेरा माइंड पूरा क्या हो गया, खाली हो गया। तो वहां पर हमें यूज करना है एक्टिव रिकॉल की टेक्निक। अभी एक्टिव रिकॉल में आपको क्या करना है? देखो, बुक बंद करना है, क्लोज योर बुक्स एंड रिवाइज। आपने एक आंसर लिया, एक आंसर को आपने 2 बार पढ़ लिया देखकर, अब आपको बुक बंद करना है, वापिस 2 बार आंसर करना है बिना देखे। बिना देखे जब आप करोगे ना तो आपका दिमाग सोच रहा है कि वो पॉइंट था, उस पॉइंट के नीचे कौन सा पॉइंट था, उसके नीचे कौन सा पॉइंट था। हम ऐसे नहीं करते, हम बुक में देखेंगे और फटाफट फटाफट रीड करते और हमको ऐसा लगता है हमारा हो गया पढ़ के, बट एक्चुअल में वो हुआ नहीं रहता। तो यू हैव टू यूटिलाइज योर ब्रेन। ब्रेन को आपको काम पे लगाना है। उसको बोलना, भाई सोच, इसके बाद क्या था, इसके बाद क्या था। स्टार्टिंग में ना ये आपकी बातें नहीं सुनेगा, ये बोलेगा भाई इसका रहा है, देख ले देख ले। देखना नहीं, आपको ट्राई करना, आपको सोचना है। जितना आप इसको सोचने पे लगाओगे उतना ही आपका क्या करेगा, हेल्प करेगा। राइट डाउन व्हाट यू रिमेंबर। इफ सपोज आपसे रिवीजन नहीं हो पा रहा है तो आपको क्या करना है, आपने जो कुछ भी चीजें पढ़ी है उसको आपको क्या करना है, एक बार लिख लेना है। मतलब मैंने एक आंसर पढ़ा, फिर बुक बंद किया, फिर मैं नया नोटबुक लूंगा, एक नया फ्रेश पेज लूंगा, उसके ऊपर उसमें से जो जो पॉइंटर्स आ रहा है इसे स्क्रिबल करके लिखूंगा। जब आप स्क्रिबल करते हैं ना तो आपका माइंड देखता है वो चीजों को क्या कर रहा है, ग्रास्प कर रहा है। तो ग्रास्प कर रहा है, नेक्स्ट टाइम जब आप वो आंसर लिखेंगे ना तो वो आंसर अपने आप हाथ लिखता चला जाएगा। इसको हम बोलते हैं एक्टिव रिकॉल की टेक्निक। डोंट जस्ट गो ऑन रीडिंग। खाली पढ़ते मत जाओ भाई, खाली पढ़ते जाओगे तो जैसे ही लाइन खत्म होती है हमें ये नहीं पता चलता पीछे वाली लाइन में क्या लिखा, बराबर। तो एक्टिव रिकॉल की टेक्निक यूज करो और अपने मार्क्स में इंप्रूवमेंट आप खुद ब खुद देखोगे। हिस्ट्री के आंसर लर्न नहीं होते, एक्टिव रिकॉल टेक्निक। ज्योग्राफी के आंसर लर्न नहीं होते, एक्टिव रिकॉल टेक्निक, बराबर। इसके बाद जो सेकंड पॉइंट है, क्रिएटिंग एग्जाम टाइम शेड्यूल। अब एग्जाम टाइम शेड्यूल क्या होता है? देखो भाई, हमारे नॉर्मल डेज जो है, नॉर्मल डेज में और एग्जाम डेज में फर्क क्या होता है? नॉर्मल डेज में हम हमारे टाइम को कैसे भी यूटिलाइज करते हैं अपने मर्जी के हिसाब से, बट एग्जाम टाइम में ना प्रॉब्लम ये है कि हमको एग्जाम के टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अपने शेड्यूल को डिजाइन करना है। तो ये जो शेड्यूल आप एग्जाम के टाइम पे करेंगे उससे अच्छा है कि आप उससे 15 दिन पहले करो सारा का सारा। जो जो पैटर्न आप एग्जाम के टाइम पे फॉलो करोगे, जैसा फॉलो करने वाले हो, 15 दिन पहले करो। डोंट वेट फॉर एग्जाम टू कम टू मेक दैट शेड्यूल एंड फॉलो। डिवाइड योर सब्जेक्ट ऑन टाइम बेस्ड। अपने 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 सब्जेक्ट को टाइम के हिसाब से डिवाइड करो। मतलब जो मेरा डिफिकल्ट सब्जेक्ट है उसको मोर टाइम और जो मेरा इजी सब्जेक्ट है उसको लेस टाइम। जो इजी सब्जेक्ट है उससे मैं क्या करूंगा, बार बार एक्टिव रिकॉल टेक्निक से रिवीजन। अब एक्टिव रिकॉल का मतलब ये नहीं कि तुम घर पे बैठ रहे हो और सारी चीजें सोच रहे हो, नहीं भाई। तू खेल रहा है, देख मैं तेरे को बताता एक्टिव रिकॉल एक्चुअल में कैसे करते हैं। तू खेल रहा है ग्राउंड में, बराबर। ग्राउंड में खेलते खेलते तू ऐसे खड़ा है,
बराबर। अभी अगर सपोज तू क्रिकेट खेल रहा है तो तू वेट करेगा ना भाई बॉल मेरे पास आए, उससे जब तक तू बॉल का वेट कर रहा है तब तक तू एक आंसर याद करेगा कि आज मैंने सुबह आंसर ये पढ़ा था, इसके अंदर ये पॉइंट था, इसके अंदर ये पॉइंट था। बस खड़े खड़े तुम्हारा एक्टिव रिकॉल हो गया। तुम क्लास से घर आते हो, क्लास में जो पढ़ा है उसको रास्ते में सोचते सोचते आओ, रास्ते में बोलते बोलते आओ कि अच्छा मैंने ये पढ़ा, मैंने ये पढ़ा। इसको बोलते हैं सेल्फ टॉटनेस, खुद से खुद को सिखाना। वो आगे पॉइंट मैंने कवर किया। तो क्रिएटिंग एग्जाम टाइम शेड्यूल में हमने क्या बात किया कि भाई जितना भी मेरा हार्ड सब्जेक्ट है उसको मैं ज्यादा टाइम दूंगा, और जितना भी मेरा इजी सब्जेक्ट है जो मुझे इजी लगता है, पर्सनल चॉइस होती है सबकी, जो मुझे सब्जेक्ट इजी लगता है मैं उसको लेस टाइम दूंगा और कम टाइम में मैं उसका मैक्सिमम रिवीजन करके निकालूंगा सिर्फ। लेकिन जो मेरा डिफिकल्ट सब्जेक्ट है उसको मैं पढ़ूंगा भी और पढ़ने के बाद उसका रिवीजन भी करूंगा। इसके लिए ना हम एक मेथड यूज करते हैं, वो आगे मेथड बताऊंगा मैं। टेक अ शॉर्ट ब्रेक इन बिटवीन टू रिलैक्स योर माइंड। देखो भाई अब जब इतना सारा काम आप करोगे ना तो आपका दिमाग थकेगा। अगर दिमाग थक रहा है, याद रखो दिमाग अगर थक रहा है बराबर, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको एक रिलैक्सिंग फेज में लेकर जाना पड़ेगा। और यहाँ पर जो मैंने टाइम का बात किया ना, एग्जाम टाइम शेड्यूल, तो मोस्टली ना आपको ऐसा रखना है कि ना जिस टाइम पे आप पेपर लिखोगे, जैसे अगर मैं बोर्ड एग्जाम की बात करूं तो हम 11 से 1 के बीच में पेपर लिखते हैं या फिर 11 से 2 के बीच में। तो ये टाइम में आपको घर पे बैठ के कुछ ना कुछ राइटिंग वर्क करना है। क्या करना है भाई, तो राइटिंग वर्क, क्योंकि आप अगले एक महीने आप यही टाइम को क्या करोगे, यूटिलाइज करोगे और लिखने के लिए यूटिलाइज करोगे। तो उस टाइम पे ना बहुत आलसपन आता है। तो आपको क्या करना है, अगले एक महीने के लिए आप जो भी कुछ भी प्रैक्टिस करो तो आप ट्राई करो कि ये टाइम यूटिलाइज करो और ये टाइम में आप बैठ के क्या करो, प्रैक्टिस करो। सो दैट जब आप एग्जाम के टाइम में आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आपका माइंड ना ऐसा डिजीज फील नहीं होगा, मतलब ऐसा थकान फील नहीं होगी। फिर मैंने क्या बोला, माइंड थक रहा है तो क्या बनता है भाई, ब्रेक तो बनता है ना। अब जो ये ब्रेक है ना, ब्रेक को आपको कैसे यूटिलाइज करना है, देखो ब्रेन ब्रेक हम जो ले रहे हैं वो ब्रेन को रिलैक्स करने के लिए, ना कि ब्रेन पे और स्ट्रेस डालने के लिए। तो रिलैक्स करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें योगा, मेडिटेशन, म्यूजिक, स्ट्रेचिंग या फिर वॉकिंग, मतलब मैं उठ के ऐसे बॉडी वीडी स्ट्रेच विच करके मस्त बैठ गया, या फिर मैंने ठंडा ठंडा पानी पी लिया, माइंड रिलैक्स हो जाएगा थोड़ा, या फिर ऐसे अनुलोम विलोम करते ना, सांस लेते वो ले लिया। क्योंकि ये सारा पैटर्न क्या है, मेरे दिमाग में फ्रेश ऑक्सीजन पहुंचना चाहिए, दैट्स इट। बट अगर आप ब्रेक में ये सारी चीजें इंक्लूड कर रहे हैं भाई, चेकिंग सोशल मीडिया, प्लेइंग गेम्स या फिर ईटिंग मोर फूड, अगर आप ये सारी चीजें इंक्लूड कर रहे हैं तो सोशल मीडिया और गेम से आंख पे और दिमाग पे दोनों पे स्ट्रेस पड़ेगा। खाना ज्यादा खाने से आपका पेट टम्मी फूल हो जाएगा, और टम्मी फूल हो जाएगा तो आपको क्या आएगी भाई, तो नींद आएगी, तो आपको पढ़ने का मन नहीं करेगा। तो ये सारी चीजें आपको नहीं करनी है। और रिलैक्स करने के लिए आपके माइंड को आपको यही करना है। कभी कभार ऐसा होता है कि एग्जाम में भी हम बैठे रहते हैं और हमको कोई क्वेश्चन नहीं आता है, तो उस टाइम पे भी आपको क्या करना है भाई, तो जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है छोड़ दो उसको, आगे का क्वेश्चन करो, फिर उस क्वेश्चन पे वापिस आओ, पहले गहरी सांस लो, एक थोड़ा सा पानी का सिप लो, और फिर उसके बाद वो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, देखो अपने आप वो सॉल्व होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पैटर्न दैट इज मल्टीपल रिवीजन, इसको बोलते हैं रिवीजन लूप। मल्टीपल रिवीजन का मतलब क्या है कि देखो कभी कभार ऐसा होता है हम एक बार पढ़ते हैं और फिर हमको ऐसा लगता है ये चीजें तो मेरे को याद हो गई, नहीं, वो चीजें तुमको कब तक याद नहीं होती, जब तक तुम आंख बंद करके उसका आंसर ना बोलो, बराबर। आंख बंद करके, जैसे अगर आपको किसी ने एप्पल का स्पेलिंग पूछा, तुम आंख बंद करके एप्पल का स्पेलिंग बता दोगे, क्यों, क्योंकि वो तुम्हारे दिमाग में बैठ गया है। तो हमें तब तक चीजों को रिवाइज करना है जब तक वो हमारे दिमाग में बैठ नहीं जाए। उसको हम क्या बोलेंगे, रिवाइज एवरी डे व्हाट यू स्टडी, मतलब हर दिन तुमको रिवाइज करना है जो तुम पढ़ रहे हो। और फिर मतलब आज तो मैंने उसको रिवाइज कर दिया, अब दूसरे दिन से मैं उसको एक्टिव रिकॉलिंग चालू कर दूँ। कहीं पर भी रहूंगा तो मैं सोचूंगा कल मैंने क्या पढ़ा था, कितना पढ़ा था, अच्छा इतना इतना पढ़ा था, ये फॉर्मूला इधर ऐसा लगाते या ऐसा लगाते। जब तुम खुद से बात करना शुरू करो तो माइंड उसको क्या करेगा, ग्रैब, माइंड उसको करेगा ग्रैब, तो फिर वो तुम्हारे माइंड के सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा। और आपको देखो 80% स्टडी 20% रिवीजन, बट ये टाइम आपके पास नहीं है क्योंकि अभी एग्जाम टाइम शुरू हो रहा है। एग्जाम टाइम में 80% रिवीजन होना चाहिए और 20% सिर्फ आपकी क्या होनी चाहिए भाई, तो स्टडी होनी चाहिए। 80% आपको रिवीजन, मतलब क्या, अगर सपोज तुम 5 घंटा पढ़ रहे हो तो उसमें से 3 से 4 घंटे आपको रिवीजन में देना। रिवीजन बोरिंग होता है, वो मैं भी मानता हूँ, रिवीजन इज बोरिंग, बट बट रिवीजन इज द की टू सक्सेस। अब डिफिकल्ट सब्जेक्ट और हार्ड सब्जेक्ट, डिफिकल्ट सब्जेक्ट हो गए या फिर हार्ड सब्जेक्ट हो गए या फिर इजी सब्जेक्ट हो गए, कुछ टॉपिक ऐसे जो आपके नहीं हुए, उनको कॉन्क्योर करने के लिए या फिर उनके ऊपर जीत हासिल करने के लिए आपको ये मेथड यूज करना पड़ेगा, दैट इज PQRST मेथड। कौन सा मेथड बोला भाई मैंने, PQRST। अब इसका मतलब क्या होता है वो समझ लेते हैं। देखो, P से होता है प्रीव्यू, Q से होता है क्वेश्चन, फिर रीड, फिर उसके बाद आता है समरी एंड फिर आता है टेस्ट।
देखो लिखा है नीचे समराइज एंड टेस्ट। तो पहले प्रीव्यू, मतलब जो भी मेरा कॉन्सेप्ट है, सपोज मेरे को आई के बारे में सब पढ़ना है या फिर रेनबो के बारे में, तो पहले मैं देखिएगा अंडरस्टैंडिंग द चैप्टर की, चैप्टर में क्या दिया है, क्या क्या कॉन्सेप्ट है, क्या क्या इंपॉर्टेंट टर्म्स है। फिर वो करने के बाद फिर मैं इसके क्वेश्चन देखूंगा कि पीवाईक्यूज में कौन से क्वेश्चन पूछे गए, कौन से टॉपिक पे ज्यादा फोकस हो रहा है। वो करने के बाद फिर मैं सारी चीजें क्या करूंगा, रीड पढ़ूंगा, एकदम मन लगा के सारी चीजें पढ़ूंगा, और जो जो पॉइंटर्स मैंने क्वेश्चन में देखे थे उसको मैं हाईलाइट करूंगा। फिर मैं क्या करूंगा, खुद का एक समरी बनाऊंगा। अब ये समरी कैसे बनाऊंगा, चैप्टर रीड करने के बाद मैं एक पेज लूंगा और पेज के ऊपर बैठ के सारी चीजें लिखूंगा जो जो मेरे को याद आ रही है। और फिर इतना करने के बाद मैं ये सारी चीजें अपने आप को क्या करूंगा, सिखाऊंगा। टीच टू योर सेल्फ, जैसे अभी मैंने बताया थोड़ी देर पहले, खुद से आपको बात करनी है और खुद से आपको आपकी सारी चीजें समझानी है। और फिर इसके बाद मैं क्या करूंगा, इसका एक छोटा सा टेस्ट लूंगा टू नो। टेस्ट का मतलब ये नहीं होता कि आप बैठ के लिख रहे हैं, टेस्ट का मतलब आपने बुक भी सब्साइड कर दिया और आप वापस उसको क्या कर रहे हो, रिवाइज कर रहे हो। अगर आपने वैसे रिवाइज कर लिया तो मतलब आप टेस्ट में क्या होगा, एकदम पूरे कंफर्म। नहीं कर पाए तो आपको वापस लर्न करना पड़ेगा, फिर प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो ये होता है हमारा PQRST मेथड। अगर आप इस मेथड को फॉलो कर रहे हो तो आपके मार्क्स में इंप्रूवमेंट आपको जरूर से जरूर दिखेगा। जितना भी इसके अंदर मैंने स्टेप्स बताया है, ये स्टेप्स को फॉलो करिए। अगर ये स्टेप्स आप फॉलो करेंगे, बराबर, अभी देखो 10 से 15 दिन बाकी है, 10 से 15 दिन में इसकी हैबिट लग जाएगी, क्योंकि 10 से 15 दिन तो अभी छुट्टी है। उसके बाद हर एक एग्जाम के बाद बीच में 2-2 3-3 दिन का गैप है। वो गैप में भी अगर आप ये सेम पैटर्न्स को यूज करते हो तो आपके बोर्ड एग्जाम के जो मार्क्स होंगे ना, वो आपको चौंका देंगे, वो आपको शॉक कर देंगे। इतने शॉकिंग रिजल्ट आएंगे। बाकी लोग ये सोचते रह जाएंगे भाई इसने 15 दिन में किया कैसे, क्योंकि उसने ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स को क्या कर दिया भाई, अप्लाई कर दिया। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आई रहेगी, आपको ये समझ में आ रहा है कि क्या स्टडी टेक्निक है जो बाकी लोग फॉलो करते हैं, उनके मार्क्स अच्छे आते हैं, और हम अभी तक वो टेक्निक को फॉलो नहीं कर पा रहे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर आपको ऐसा लगा कि यस वीडियो इज वेरी इंफॉर्मेटिव, तो मेक श्योर वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसी आगे के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हैव अ गुड डे एंड टेक केयर एवरीवन।